सो हेलो गाइस, कैसे आप सभी लोग, वेलकम टू माय चैनल। तो गाइस आज हम खेलने वाले ग्राइंड चैप्टर 3। अबे भाई अपनी शॉटगन थोड़ी देर के लिए रोक ले। तो आज हम करने वाले ग्राइंड चैप्टर 3 में स्केप, ट्रेन स्केप। तो ठीक है, आज हम लोग करने वाले ग्राइंड चैप्टर 3 में स्पीड रन, जैसे ड्रीम करता है माइनक्राफ्ट में हम लोग करने वाले हैं ग्रैनी चैप्टर 3 में। तो ठीक है, हम लोग उठ चुके हैं, यहाँ पे आ चुके हैं। जैसे हम लोग को जेल में बंद करके रखती है और यहाँ पे पड़ा होना चाहिए लॉक पिक। तो ठीक है, हम लोग ने लॉक पिक ले लिया। जल्दी से खोलते हैं, खोल के देखते हैं। ओके, तो इसे खुलने में बहुत ज़्यादा ही टाइम लगता है। जल्दी खुल जा भाई। ओके, तो ये लॉक खुल चुका है। हम लोग बाहर चल के देखते हैं बाहर क्या है। हम लोग जल्दी सारा सामान ढूंढ के हम लोग जल्दी से पूरा गेम कंप्लीट करके देखते हैं। तो यहाँ का दरवाज़ा भी हम लोग खोल लेते हैं जल्दी से। आई थिंक ये बाहर शायद बस ग्रैनी ना हो, क्योंकि जब भी हम लोग ज़्यादा दरवाज़ा खोलते बस खाली बाहर ग्रैनी होती है। तो जैसे मैंने सोचा था बाहर ग्रैनी है। तो ठीक है, हम लोग जल्दी से ऊपर चलते हैं, जाकर देखते हैं ऊपर क्या है। ठीक है, हम लोग जल्दी धीरे धीरे चलते हैं ताकि ग्रैनी सुन ना पाए। तो ठीक है, ग्रैनी आगे जा चुकी है, हम लोग आगे चल के देखते हैं आगे क्या है। ओके, तो हम लोग को इलेक्ट्रिक स्विच मिल चुका है, जो यहाँ पे भी हम लोग को ट्रेन चलाने में काम आएगा। तो ठीक है, हम लोग यहाँ पे आ जाते हैं। यहाँ पे शायद कुछ है नहीं। ओके, तो कोकोनट मिल चुका है, हम लोग इसे लेकर बाहर चलते हैं। हाँ, पता है इसके अंदर कुछ है। ओके, तो ठीक है, हम लोग इसे यहाँ पे कोकोनट को लेके आ चुके हैं। अब हम लोग इसे यहाँ पे प्लेस करते हैं और बस भाई इसके अंदर से कॉइन निकले, इससे अब टिकट मिलेगी। हम लोग इसे टिकट से ट्रेन से स्केप करने में आसानी होगी। हम लोग स्टोन उठा लेते हैं, बाद में क्रॉसबो से ग्रैनी और ग्रैंडपा को मारेंगे। तो ठीक है, हम लोग आगे चलते हैं। ग्रैंडपा ने देखा नहीं, बस सही है भाई कि तो दरवाज़ा बंद कर लेते हैं। तो ठीक है, हम लोग नीचे चलते हैं, जल्दी से जाके इस कॉइन का यूज़ करते हैं। तो ठीक है, हम लोग यहाँ पे आ चुके हैं और ये जल्दी से यहाँ से नीचे चलते हैं और यहाँ पे इसे टिकट वाले में लगाते हैं और बस ये लगाया, ट्रेन का टिकट हम लोग को मिल चुका है। तो एक स्टेप तो हम लोग का पूरा कंप्लीट हो चुका है, बाकी अब थोड़ा सा और बचा है। ठीक है, हम लोग आगे चलते हैं। तो हम लोग अब यहाँ पे आ चुके हैं। जल्दी से हम लोग यहाँ पे इलेक्ट्रिक स्विच उठाते हैं और इसे नीचे लेके चलते हैं और इसे यहाँ नीचे ले आके फेंक देंगे ताकि आखिरी में हम लोग इसे यूज़ कर सके। ओके, तो इसे अब यहाँ पे लेके चलते हैं। तो हम लोग नीचे आ चुके हैं। तो यहाँ पे एक रोबोट भी रहता है, ये देखिए भाई, ये रोबोट मेरे को बहुत अजीब लगता है। अब यहाँ पे अब ग्रैनी आने वाली हो गई। भाई सिलेंडरीना आ गई एकदम से, भाई एकदम से आ जाती है सिलेंडरीना। तो ठीक है, हम लोग ये सब यहाँ पे रख देते हैं और यहाँ पे से गिरा देते हैं ताकि ग्रैनी आए। यहाँ पे जल्दी चल के रोबोट के पीछे छुप जाते हैं। तो अब ग्रैनी आने वाली होगी यहाँ पे। बस भाई आ गई ग्रैनी। ओके, तो हम लोग ऊपर चलते हैं, ग्रैनी यहीं पर है। जल्दी से गिरा ताकि ग्रैनी हम लोग के पीछे है। अब हम लोग यहाँ से इधर निकल जाएंगे तो ग्रैनी को समझ ही नहीं पाएगी, क्योंकि ग्रैनी वहाँ से कभी नहीं आ पाती है। और ठीक है, हम लोग यहाँ से निकल जाते जीनों से। तो हम लोग यहाँ से आ चुके हैं। तो यहाँ पे तो भी कोई नहीं है, ना ग्रैनी ना ग्रैंडपा है। तो हम लोग अब यहाँ से बाहर चलते हैं। तो बाहर चल के देखते हैं क्या है, हो सकता है शायद कुछ मिल जाए। तो हम लोग यहाँ पे आ चुके हैं। हम लोग को स्टोन मिल चुका है, स्टोन अभी क्रॉसबो में काम आएगा। और भाई सिलेंडरीना दोबारा आ गई, सिलेंडरीना की वजह से प्लैंक मिल गया। अब इसका हम लोग ब्रिज बना के इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ठीक है, हम लोग जल्दी से चलते हैं अंदर और अंदर चल के इसका प्लैंक का इस्तेमाल करते हैं। तो अभी इस प्लैंक को यहाँ पे फेंक देते हैं। ग्रैनी और ग्रैंडपा को बुलाते हैं पहले। अब ग्रैनी और ग्रैंडपा जैसे ही यहाँ से आएंगे, हम लोग वहाँ से निकले जा रहे हैं। अब वो लोग आएंगे इस डोर से, हम लोग जा रहे हैं अंदर उस डोर से। तो ठीक है, हम लोग जल्दी से अंदर चलते हैं। ओके, तो हम लोग यहाँ पर आ चुके हैं और भाई यहाँ पे ग्रैंडपा खड़े हैं। अब हम लोग को जल्दी से कुछ करना होगा, जल्दी से यहाँ पे से फेंक देते हैं। ग्रैंडपा बाहर आएंगे और हम लोग यहाँ से पीछे से भागे जा रहे हैं। ओके, तो ठीक है, हम लोग यहाँ पर आ चुके हैं। अब हम लोग इसके अंदर से होकर नीचे जाते हैं, बहुत सही रास्ता है ये। तो ठीक है, हम लोग यहाँ पे नीचे आ चुके हैं और यहाँ पे भी तो मुझे कोई नहीं दिख रहा है। ओके, तो ठीक है, ट्रैप से भी बच गए भाई, बच गए भाई, बढ़िया बचे ट्रैप से। देख लिया टाइम नबी जो एक चांस हम लोग को चले जाता है और एक डेग कम हो जाता। ओके, तो हम लोग नीचे आ चुके हैं और यहाँ से हम लोग नीचे चलते हैं, देखते हैं अब यहाँ पे नीचे कुछ है क्या। ओके, तो इलेक्ट्रिक स्विच का इस्तेमाल कर लेते हैं। चल के इसे इसमें लगा देते हैं। पहले इसे खोलना पड़ेगा और इसे करेगा इसमें फिट, फर्स्ट वाला ऑन, सेकंड ऑन, थर्ड ऑन। ठीक है, अब जल्दी से हम लोग ऊपर चलते हैं। तो यहाँ वाले डोर से हम लोग जो है ऊपर जाते हैं। ओके, तो हम लोग को ये वेपन की मिल चुकी है। जल्दी से हम लोग इसे लेकर ऊपर चलते हैं। ठीक है भाई, यहाँ से ग्रैनी आने वाली, क्योंकि हम लोग ने वहाँ पर थोड़ी देर पहले आवाज़ करी थी और आ भी चुकी है। तो ठीक है, ग्रैनी वहाँ से निकल चुकी है, हम लोग को जाना होगा आगे। तो हम लोग आगे चलते हैं, देखते हैं आगे कुछ है क्या। अब जल्दी से इस की का यूज़ करते और जल्दी से शॉटगन लेते। शॉटगन ही शायद से क्रॉसबो मिलता है, जो भी मिलता हो। ओके, तो हम लोग अब यहाँ पे आ चुके हैं। अभी तो यहाँ पे कोई नहीं है, हम लोग को जल्दी से जो है चलते हैं हम लोग ऊपर। तो हम लोग डोर हम लोग ने खोल लिया है।
यहाँ पे ग्रैंडपा आने वाले हैं। वो भाई आ गए ग्रैंडपा। भाई यहाँ पे ग्रैंडपा आ चुके हैं। अब जल्दी से इनका जाने इंतज़ार करते हैं। ठीक है, वो भाई कितना टाइम लेंगे ग्रैंडपा, कितना ज़्यादा टाइम लेते हैं ये जाने में। तो ठीक है, ग्रैंडपा जा चुके हैं। हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं, इसे यहाँ पे लगाते हैं और जो है इसमें मिलेगी हम लोग को क्रॉसबो। ठीक है, और भाई ये गया, एक पड़ा, दूसरा हेडशॉट मारेंगे भाई, हेडशॉट। ठीक है ठीक है, इससे शॉटगन ले लेते हैं। अब भाई ग्रैनी है, ग्रैनी का भी खेल करते हैं। ओ भाई सिलेंडरिन आ गए, सिलेंडरिन भाई एकदम से आ जाती है ये तो। ओके ठीक है, प्लैंक ले लेते हैं हम लोग, ऊपर चलते हैं। प्लैंक लेके प्लैंक यहाँ पे प्लेस करते हैं और आगे चलते हैं। और यहाँ पे हम लोग को एस्केलेटर मिल चुका है, जो बहुत सही चीज़ है। हम लोग का जो है बिल्कुल मतलब पूरा कंप्लीट ही हो चुका है, बस ट्रेन की चाहिए। जल्दी से ट्रेन की ढूंढते और यहाँ से निकलते हैं। ओके, यहाँ पे इसने ट्रैप बिछा दिया, बहुत ख़राब जगह पे इसने बिछाया है। तो ठीक है, हम लोग नीचे चलते हैं। अब यहाँ पे इसे पहले नीचे ले जाके फेंक देते हैं, बाद में सबसे आखिरी में इसका यूज़ करेंगे। तो ठीक है, हम लोग इसे यहाँ पे नीचे फेंक दिया। हम लोग जल्दी से चल के ट्रेन की ढूंढते हैं, क्योंकि अभी तक सिर्फ खाली वही एक चीज़ है जो नहीं मिली है। तो ठीक है, मैंने सोचा यहाँ पे ग्रैनी आने वाली, तो मैं यहाँ पे बहुत देर तक रुका रहा था पर कोई नहीं आया। तो चल के बाहर चल के देखते क्या है। ठीक है, हम लोग यहाँ बाहर तो कोई नहीं है। आई थिंक कि ग्रैनी आने वाली है। नहीं, ग्रैनी नहीं आई, मेरा शायद वहम हो गया फिर, पर मुझे लग रहा था ग्रैनी आने वाला। भाई आ गई, मेरे को लग ही रहा था ग्रैनी आने वाली है। इतनी देर रुका रहा, वहाँ कमरे में नहीं है, यहाँ से आ रही है। तो ठीक है, यहाँ पे आवाज़ हम लोगों ने बहुत तेज़ करी। अब मुझे लग रहा है यहाँ पे अंदर आने वाली है, बस से बच जाओ। वो भाई बाहर ही खड़ी है, टेबल के नीचे हम लोग छुप चुके हैं और ग्रैनी यहाँ पे देख रही है हम लोग कहाँ पे है। तो ठीक है, हम लोग जल्दी से पीछे से निकलते हैं। भाई इसे छोड़कर निकल गया हम लोग जल्दी से पीछे से। जल्दी से अलग दरवाज़ा किया बंद। हम लोग चलते आगे चल के देखते कुछ है क्या। ओके, तो हम लोग शॉटगन ले लेते हैं, बस हम लोग को इसकी थोड़ी सी बुलेट चाहिए। और ग्रैनी और ग्रैंडपा का खेल ख़त्म करके हम लोग जो जल्दी से यहाँ से निकल जाएंगे। पहले इस कौवे का खेल ख़त्म करते हैं और भाई बस, और उसके पास कुछ काम का मिल जाए तो सही है। ओके, तो ट्रेन की मिल चुकी है हम लोग को। अब बस हम लोग क्या करना है, ग्रैनी और ग्रैंडपा का पहले खेल ख़त्म करते हैं। पहले से नीचे फेंक देते हैं, आखिरी में इसका यूज़ करेंगे। शॉटगन मिल चुकी है, जल्दी से शॉटगन की बुलेट्स चाहिए हम लोग को। अब हम लोग यहाँ पे थोड़ी आवाज़ करते हैं, थोड़ा हम लोग होते हैं आगे पीछे। तो ठीक है, अब यहाँ पे देखिए, अब यहाँ पे बस ग्रैनी आने ही वाली होगी, क्योंकि हम लोग बहुत आवाज़ करें। देखिए उसका बैट दिख चुका है, ग्रैनी बस अब आने ही वाली है। अब ग्रैनी वहाँ से निकलेगी और हम लोग बुलेट्स लेके उसे पीछे से बैक फायर कर देंगे। बुलेट्स हम लोग ले चुके हैं शॉटगन की, तो नीचे चलते हैं सबसे। अब बाहर चलते हैं। अब ग्रैनी और ग्रैंडपा दोनों आने वाले हैं। लेफ़्ट साइड से आएगी, देखना भाई, लेफ़्ट साइड से ग्रैनी आने वाली है, मुझे तो यही लग रहा है। ओके भाई, आ चुकी है ग्रैनी और ग्रैंडपा लेफ़्ट साइड से। जल्दी से इन दोनों को डाउन करते हैं, 1 डाउन 2 डाउन। ओके, दोनों डाउन हो चुके हैं। अब जल्दी चलते हैं ट्रेन की लेकर। भाई पूरा गेम कंप्लीट हो चुका है, बस इसमें करना ही क्या है, ट्रेन की नीचे लेकर चलते और एस्केलेटर चाहिए बस। इन दोनों की चीज़ की, ये दोनों चीज़ हमारे पास पहले ही से है। तो ठीक है, हम लोग नीचे चलते हैं और जल्दी जाके ट्रेन की को लगाते हैं। तो ठीक है, हम लोग नीचे आ चुके हैं और जल्दी चल के दरवाज़ा खोलते हैं। ठीक है, यहाँ पे ट्रेन की को इंसर्ट करते हैं, बाहर चलते हैं, एस्केलेटर उठाते हैं और बस इस ग्रैनी घर से भागते हैं। तो ठीक है, हम लोग ऊपर आ चुके हैं, यहाँ स्टेयर्स के पास ही पड़ा होना चाहिए। ओके, तो यहाँ पे हम लोग को एस्केलेटर मिल चुका है। तो ठीक है, एस्केलेटर लेकर नीचे चलते हैं। तो भाई अब जल्दी से करते हैं ट्रेन का दरवाज़ा बंद, एक बंद और अंदर जाके अला बंद करते हैं। ओके, तो इसे लगा दिया हो तो ठीक है। अब ग्रैनी और ग्रैंडपा और सिलेंडरिना का बस चेहरा देखना बाकी है। तो ठीक है, जल्दी से ट्रेन पहले पीछे होती है, पावर पकड़ती है। ओके, तो ये अब आगे हो चुका है और भाई ट्रेन स्केप हो चुका है हमारा, और ग्रैनी ग्रैंडपा सिलेंडरिना तीनों देख रहे हैं। तो गाइस, होप करता हूँ आप लोग को वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं आप लोग से अगली वीडियो में। टिल देन बाय।